हेलो फ्रेंड्स, मैं ऋषिकांत गौतम आपके लिए एक बार फिर बहुत अच्छी वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रेलवे रिक्वायरमेंट 2018 एएलपी और टेक्नीशियन के जो 26,000 पद थे, उन पदों के बारे में मैं आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देना चाहता हूं। ये खुशखबरी उन सब स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी है जो रेलवे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और जिनका एग्ज़ाम अब आने वाला है। आइए इस मेरे चैनल के साथ जुड़िए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियोस को शेयर करिए, जिससे कि इनका फ़ायदा आपके फ्रेंड्स भी उठा सकें। आइए देखते हैं वो कौन सी बहुत बड़ी खुशखबरी है जो आपके लिए बहुत अच्छी साबित होगी। लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस यहाँ पे जो बेल आइकन आएगी उस बेल आइकन पे भी क्लिक करें। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं आज की सबसे बड़ी खुशखबरी क्या है और क्या नहीं। देखते हैं सबसे बड़ी खुशखबरी क्या थी। ये आपके लिए इतनी बड़ी खुशखबरी है कि आप इसे देखकर बैठे बैठे झूमने लग जाओगे। देखिए, जो रेलवे के पद थे एएलपी और टेक्नीशियन के, वो आपके पद थे पहले 26,502। कितने पद थे? 26,502। लेकिन अब क्या कर दिया है रेलवे बोर्ड ने, इन पदों को बढ़ाकर 26,000 से 60,000 कर दिया है दोस्तों। 60,000 मतलब आपका दुगने से भी ज़्यादा सीटें हो गई। ठीक है, पहले मात्र 26,000 पद थे और अब कितने हो गए? 60,000 पद। आपके पदों का इंक्रीजमेंट हुआ है यहाँ पर और इससे आपकी मेरिट पे भी बहुत असर पड़ेगा और रोजगार के लिहाज से भी आपके लिए बहुत अच्छा फायदा है। 26,000 की जगह अब 60,000 स्टूडेंट सिलेक्ट होंगे रेलवे 2018 में। ओके फ्रेंड्स, ये जो नोटिफिकेशन है ये ऑफिशियल साइट पे इशू किया है रेलवे बोर्ड ने और बताया है। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि आपके और भी फ्रेंड्स इसका फ़ायदा उठा सकें और वो जान सकें एग्ज़ाम देने से पहले कि क्या परिवर्तन हुआ है हमारे इन वैकेंसीज के अंदर। ओके फ्रेंड्स, हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। करंट अफेयर लेके आएंगे हम आपके लिए। जितने भी महत्वपूर्ण जो पुरस्कार रह गए उन सारे पुरस्कार को हम आपके लिए कंप्लीट कराएंगे। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।